केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री परसोत्तम रूपाला जी मौजूद है। सीएनजी से 40 ट्रैक्टर जो है उसका उद्घाटन हुआ। ये जानते हैं मंत्री जी से, ये ट्रैक्टर किसानों के लिए कितना फायदेमंद होगा। इसकी सबसे महत्वपूर्ण बाबत यह है कि हमारे वरिष्ठ मंत्री ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर आदरणीय गडकरी जी ने स्वयं खुद के ट्रैक्टर को कन्वर्ट करके ये एक प्रयोग किया है। दो कंपनी इसके सहयोग में जुड़ी हुई है। आज इसका सक्सेसफुल लॉन्चिंग हो गया है। अब इसका कॉमर्शियल बेस पे कितनी जल्दी ये कर सकते हैं वो कंपनी की क्षमता पर निर्भर करता है, मगर वेस्ट से वेल्थ की ओर जाने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम आज सक्सेस हुआ है। ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बाबत है। इनसे किसानों को ही बेनिफिट होगा, हमारे पर्यावरण को भी बहुत बेनिफिट होगा। इससे सालाना कितना लाभ हो सकता है किसानों को अगर देखें तो? ये अभी इतना टेक्निकल सवाल का जवाब मैं ठीक से दे नहीं पाऊँगा, मगर ये कन्वर्जन से अपने खेत के वेस्ट को किसान इसमें कन्वर्ट करेगा तो जो वेस्ट के लिए आज वो चिंता कर रहा है उससे उसको आय हो सकती है। तो ये तो केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री परसोत्तम रूपाला, जिनका मानना है कि सीएनजी 40 ट्रैक्टर से डीजल 40 ट्रैक्टरों की तुलना में सालाना न केवल 1 लाख रुपए का किसानों को फायदा होगा, बल्कि पर्यावरण प्रदूषण रोकने में भी काफ़ी मदद मिलेगी। मेरे साथ कैमरामैन राजेश रिक्की के साथ मैं ओपी यादव, डीडी न्यूज़, दिल्ली।